अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मीठे और प्यारे सलाम भाइयों, ये बोतल ना तो ग्लूकोज़ की है ना ही कोई यानी कि ताकत की है। तो ये बोतल दरअसल सादा पानी है। तो ये सादा पानी किसी इंसान को नहीं लगाया गया, ना ही किसी जानवर को लगाया गया। ये दरअसल ये पानी ये पंखे को लगाया गया है, ठीक है। और इसकी खसूसियत ये पंखे को लगाया गया है और इससे इसकी जो स्पीड है पानी की ये कम भी की जा सकती है। ये देखें, ये ज़्यादा भी कर दी जाए, ये ज़्यादा कर दी गई है, अब इसको कम कर दिया गया, ठीक है। जितना आपको दरकार है उतना आप इसका पानी छोड़ सकते हैं। तो ये पानी लगाने का फ़ायदा क्या है, ये पानी इसलिए लगाएं चलाएं, जब ये चलता है तो ये ठंडी हवा देना शुरू कर देता है। देखें अब चला ना तो माशाल्लाह ठंडी हवा आना शुरू हो गई है। और ये याद जो किया ये मोहम्मद वकास साहब हैं, इन्होंने ये याद किया माशाल्लाह। ये देखें इनके ये घर के पास का मंज़र है, ये बहुत ही प्यारा मंज़र है। ये देखें बहुत ही प्यारा मंज़र है। तो ये एक मज़ार भी इन्होंने तैयार किया है। अल्लामा इकबाल कायद आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह का ना ये मज़ार भी इन्होंने ना तैयार किया। तो माशाल्लाह ये बहुत ही ज़हीन बच्चा माशाल्लाह काफ़ी मेहनत करता है। ये इनका भैया है और ये इनका घर है। तो आप भी इस तरह का पंखा लगाकर आप बिजली की बचत कर सकते हैं और ठंडी हवा से सुकून भी हो सकते हैं, लुत्फ़ अंदोज़ भी हो सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।